हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सूर्य पाठशाला पर। मैं हूं अमित और मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूं इलाहाबाद हाईकोर्ट आरओ और कंप्यूटर असिस्टेंट जो वैकेंसी अभी चल रहे हैं एग्ज़ाम उनसे रिलेटेड। देखिए, टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड ये वीडियो है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, जिन बच्चों का टाइपिंग में 90% या 92%, 95%, 90 इवन 99.95% भी इनका हो गया था और वो 100% करने में सक्षम नहीं रहे या फिर कोई गलती उनसे हो गई, उस बारे में बात करेंगे। उनको ये डर है कि कहीं हमारी जो आंसर शीट है वो हमारी चेक होगी या नहीं, तो उससे रिलेटेड हमें इस वीडियो में बात करनी है। वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं। देखिए, सिलेक्शन प्रोसीजर का पेज मैंने पैराग्राफ 5 खोल रखा है, ठीक है। तो इसमें क्या है, देखिए आपके सामने सिलेक्शन प्रोसीजर आपको दे रखा है, राइट। देखिए, ये मैंने कंप्यूटर असिस्टेंट का जो है अभी सिलेबस ले रखा है। बाकी ARO, RO और कंप्यूटर असिस्टेंट का जो सिलेबस था वो सेम था, तो हम पार्ट 1 की बात नहीं करेंगे इसमें, ठीक है। पार्ट 1 की बात नहीं करेंगे, मतलब जो हमारा प्री एग्ज़ाम था उससे रिलेटेड हमें बात नहीं करनी, ठीक है, इस वीडियो में। और हमें टाइपिंग से रिलेटेड हमें बात करनी है, मेनली जो प्रॉब्लम थी बच्चों की उससे रिलेटेड हमें बात करनी है, ठीक है। देखिए, सिलेबस तो RO जिन्होंने दे रखा है पेपर, उनको सबको सिलेबस पता होगा। कंप्यूटर असिस्टेंट में भी सेम सिलेबस आने वाला है, ठीक है। अगर आपको चाहिए तो मैं एक अलग से वीडियो में बना के इसका डाल दूंगा, कितने क्वेश्चन कहाँ किस टॉपिक से आ रहे हैं, राइट। चलिए देखिए, इसमें टाइपिंग में क्या था, कंप्यूटर बेस्ड ये टाइपिंग टेस्ट होना था इसका, ठीक है। 50 नंबर की टाइपिंग थी, 20 मिनट का टाइम हमें दिया जाता है और जो वर्ड रहते हैं वो 500 पूरे फिक्स रहते हैं उसमें, ठीक है बच्चों। तो 500 फिक्स लेटर्स जो हैं उसमें रहते हैं, ठीक है। अब आपको करना होता है कितने मिनट में, 20 मिनट में उसको कंप्लीट करना होता है। लेकिन कई बच्चों ने क्या किया, पूरा टाइप तो किया, टाइप करते करते पैराग्राफ के लास्ट में भी पहुंच गए, पर पैराग्राफ के लास्ट में पहुंचते पहुंचते हुआ क्या कि उनका जो मतलब उन्होंने सोचा कि हमारा टाइम तो पूरा हो गया और हमारी पैराग्राफ टाइपिंग भी पूरी होने वाली है, बहुत बढ़िया, बहुत सही चल रहे हैं। लेकिन लास्ट में जाके देखा कि 93% पे रह गए, है ना, 92% पे ही रह गए, है ना, या फिर 95% पे ही रह गए। लेकिन उनका पैराग्राफ जो था वो कंप्लीट हो चुका था। अब उन्हें ये नहीं पता चल रहा था कि 95% पे क्यों रुक गया, टाइपिंग का पैराग्राफ तो खत्म हो गया। लेकिन दरअसल बात ये थी बच्चों, देखिए उसमें आपकी एक आध लाइन जो थी ना वो मिसिंग हो गई थी। एक लाइन क्या हो गई थी, मिसिंग हो गई थी। तो उसमें क्या हुआ, बच्चों को फिर दिक्कत ये आई कि उन्होंने उस लाइन को ढूंढने में टाइम लगा, टाइम लगने की वजह से टाइम उनका निकल गया और 95% पे ही वो रह गए, 97% पे ही रह गए। तो अब उन्हें डर इस बात का सता रहा है कि आप हमारी आंसर की जो है वो चेक होगी या नहीं, ठीक है। तो इस बात का काफ़ी डर है बच्चों को, इस बात का काफ़ी मतलब क्वेरीज भी आ रही हैं कि इस बारे में थोड़ा सा वीडियो बना दीजिए। चलिए मैं बात कर लेता हूँ। देखिए, नोटिफिकेशन में साफ दे रखा था, देखिए नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है, बट मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है आपके 25 मार्क्स होने चाहिए, ये भी आपका दे रखा था, ठीक है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो 25 मार्क्स होने चाहिए, राइट, 50 में से, ठीक है, यानी 50% मार्क्स लाने जरूरी थे, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए तो मिनिमम टाइपिंग स्पीड जो थी वो 25 वर्ड पर मिनट मांगी। तो देखिए बच्चों, 500 लेटर जब दे रखे तो उन्होंने 500 शब्द जो दे रखे थे वो आपने टाइप कर दिए, ठीक है। टाइप करने के बाद आप ये देखिए 20 मिनट में अगर आपसे 500 वर्ड टाइप करवाए जाते हैं तो स्पीड जो है वो 25 की ही तो बनी, राइट, 25 की ही तो स्पीड बनी। इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो जिन बच्चों ने मतलब जो है 90%, 95% मतलब 100% पूरा जिसने नहीं कर पाया तो उनकी कॉपी चेक नहीं हो सकती। क्यों, देखिए मिनिमम स्पीड जो है ना वो 25 वर्ड की मांगी थी। अब 20 मिनट में जब वो टाइप करवाएंगे 500 वर्ड तो स्पीड तो भैया 25 की ही निकली। अगर वो उनमें से एक शब्द भी आपका नहीं टाइप हो पाया ना, रह गया, तो वो 25 से कम हो जाएगी स्पीड। इसके अकॉर्डिंग ये वाला रूल जो है ना उनका वो ब्रेक हो जाएगा और इस रूल के अकॉर्डिंग आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो जब आपकी अगर वो सबसे पहले तो चेक किया जाएगा क्या कि 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड आई है या नहीं, उसके बाद आपकी एक्यूरेसी चेक की जाएगी, उसके हिसाब से आपके मार्क्स निकाले जाएंगे, राइट। तो ये चीज़ है। तो सबसे पहले चीज़ है आपकी टाइपिंग आपके 100% हुई होगी तो ही आपकी कॉपी जो है वो चेक होगी। तो ये चीज़ सबसे बड़ी है। और कई बच्चे ये भी कह रहे हैं कि नहीं इसमें क्या होगा कि आपके जो नंबर हैं वो कट जाएंगे लेकिन आपकी कॉपी जो है वो चेक होगी अगर आपका थोड़ा सा भी छूट गया है तो। देखिए, लेकिन नंबर तो तब कटेंगे ना, जब आपकी स्पीड जो है वो 25 वर्ड पर मिनट की आई होगी। देखिए यहाँ पे जो लिखा है साफ 25 वर्ड पर मिनट की भैया स्पीड चाहिए हमें, तो इंग्लिश में 25 वर्ड पर मिनट, ठीक है। तो 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड पूरी होगी नहीं, यानी कि इनमें मिनिमम, और ये शब्द जो लिखा है ना मिनिमम, ये आपका खेल कर रहा है। सबसे बड़ी चीज़ तो यही है कि मिनिमम स्पीड आपकी 25 वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए। ये देखो दे रखा है मिनिमम। इस मिनिमम वर्ड ने सारा खेला कर दिया, ठीक है। अब आप कहेंगे कि सर इससे क्या फ़र्क पड़ता है। देखिए, इससे तो बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है। देखिए, ये जो मिनिमम वर्ड है ना,
कह रहा है कि कम से कम स्पीड 25 होनी चाहिए। अब इससे कम होनी ही नहीं चाहिए। अगर 25 से नीचे स्पीड जाती है तो आपका कॉपी चेक नहीं होगी, ये वाली कंडीशन फुलफिल नहीं होगी, तो ये वाली तो अपने आप ही छोड़ दी जाएगी। ठीक है। हाँ, अगर आपकी स्पीड पूरी 25 की आ गई, उसके बाद फिर आपकी रह जाती है क्या 25 वर्ड पर मिनट, फिर आपके कैलकुलेट होंगे मार्क्स। ठीक है, तो उसके हिसाब से देखिए मार्क्स जिस हिसाब से कैलकुलेट होने थे वो भी आपको दिखा देते हैं। ये पूरा नोटिफिकेशन है, यहाँ पे टाइपिंग के मार्क्स जो थे वो कैलकुलेशन की एक प्रोसेस में दिया गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए, थोड़ा सा टाइम लग रहा है। देखिए टाइपिंग से रिलेटेड जो नियम था वो ये था, देखिए मार्क्स जो हैं, मार्क्स टू बी डिडक्टेड ऑन ईच मिस्टेक, वैल्यू ऑफ मिस्टेक एरर, 1 मिस्टेक एरर इज इक्वल टू 0.1 मार्क, यानी कि आपकी क्या है 0.1 मार्क एक एरर पे आपके काट दिया जाएगा, राइट। तो लेकिन हुआ क्या, आप देखिए इसमें क्या है, आप आगे लिखा हुआ है लेफ्ट आउट वर्ड्स स्पेलिंग मिस्टेक एरर विल बी ट्रीटेड एज फुल मिस्टेक। ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक होगी वो भी फुल मिस्टेक काउंट होगी, और एरर होगा वो भी फुल मतलब काउंट होता है, राइट। लेफ्ट आउट वर्ड अगर आपको कोई शब्द छूट जाता है तो वो भी आपका क्या है, आपका फुल एरर माना जाएगा। टाइपिंग ऑफ लेटर वर्ड एंड कैरेक्टर सिंबल एनीथिंग अदर देन द कंटेंट ऑफ पैसेज आस्क्ड इन द क्वेश्चन पेपर शैल बी ट्रीटेड एज फुल मिस्टेक एरर, राइट। तो ये फुल मिस्टेक मानी जाएगी अगर आपका कोई शब्द रह जाता है या फिर आपके कोई एरर है तो। ठीक है, वर्ड टाइप बियॉन्ड द प्रेस्क्राइब्ड वर्ड लिमिट शैल बी डिलीटेड इग्नोर्ड। ठीक है, अगर मान लो आपने एक्स्ट्रा वर्ड टाइप कर दिए कि मान लो पैराग्राफ से एक्स्ट्रा हो गए, किसी के आपने कुछ गलत टाइप कर दिया, 2 बार कोई शब्द टाइप कर दिया तो एक्स्ट्रा हो ही जाएंगे। तो एक्स्ट्रा होने के हिसाब से क्या होगा कि आपको वो इग्नोर कर दिया जाएगा, वो आपका काउंट नहीं होगा। आप सोचें एक्स्ट्रा करके आ जाएं तो हमारा नंबर बढ़ जाएगा, नहीं ऐसा कुछ नहीं होता। ठीक है, आपके नंबर उससे ज़्यादा नहीं हो सकते, वो आपका इग्नोर कर दिया जाएगा। ठीक है, जो आपकी इवैल्यूएशन होगी, मार्क्स कैसे बनाए जाएंगे वो आपकी नीचे शीट दे रखी है, उसके अकॉर्डिंग आपके बनाए जाएंगे। देखिए दिखा देते हैं, ये देखिए थोड़ा सा मैंने बड़ा कर दिया। अभी देखिए जो फॉर्मूला है वो ये है कि आपकी एक मिस्टेक पे 0.1 मार्क कटेगा। जैसे कि आपकी एक मिस्टेक होती है तो आपका 0.100, अगर आपकी 2 मिस्टेक होती हैं तो आपकी 0.2 मार्क्स कटेंगे, 3 मिस्टेक होती हैं तो 0.3, यानी कि इस तरह से 4, 5 और 10 मिस्टेक पे आपका पूरा 1 नंबर जो है वो कट जाएगा। तो ये मार्क्स का क्या है, फॉर्मूला है जो कि आपका अपनाया जाएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो भी RO ARO और जो कंप्यूटर असिस्टेंट की जो टाइपिंग होने वाली है उसमें। ठीक है, तो आप अभी आई होप कि आपकी जो परेशानी थी और उससे रिलेटेड कि आपकी 95% रह गई, 90% रह गई, तो उससे अब मेरी कॉपी चेक होगी या नहीं, शायद हो सकता है इस वीडियो के थ्रू आपका कंप्लीट हो गया हो क्वेरी। आपको कोई और क्वेरी है तो आप कमेंट में बता सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहेंगे, और नई नई वैकेंसीज़ या फिर कोई भी अपडेट किसी भी एग्ज़ाम से रिलेटेड आपको चैनल पे मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।